तो भाई कुछ टाइम पहले आपने देखा होगा कि उत्तरकाशी में धूल वगैरह हो रही थी और उत्तरकाशी का मतलब दिल्ली से भी बुरा हाल हो रखा था। बट जब कल बारिश हुई ना तो कल आज इतना क्लियर दिख रहा है, मतलब ऐसा लग रहा है कि भाई एक बार तुम देखो यार भले। आए नजर चेहरा